हेलो फ्रेंड, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही लजीज चटनी और एक ख़ास चटनी लाई हूँ जिसको खाने के बाद आपकी इम्यूनिटी बहुत ही बढ़ जाएगी और कोई भी बीमारी आपके पास नहीं आएगी। तो इसे बनाकर आप ज़रूर खाएं और ये बहुत सारी बीमारियों का इलाज है। तो आजकल लोग बहुत परेशान हैं, बहुत बीमार हो रहे हैं, तो एक बार इस चटनी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें 3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये हमने पुदीना ले रखा है, इसे अच्छे से धो लिया है। और तो हमें ये तीनों चीज़ें बराबर लेनी हैं। और ये अनार लिया है, अनार दाना देखिए। और ये अदरक के टुकड़े हैं, तो ये बराबर हमने ले लिए हैं। ये वज़न में ज़्यादा है तो वज़न के हिसाब से ये बराबर ही होंगे, तो इसलिए ये हमने इतने लिए हैं अदरक के टुकड़े। तो हमें इन तीनों चीज़ों को पीस लेना है। तो अगर आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं, नहीं तो आप मिक्सी में पीस लीजिए। और इतना महीन पीसिए, जितनी ज़्यादा बारीक होगी उतना ही ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो इसे बारीक से ज़्यादा बारीक पीस सकते हैं आप। और इसको आप इकट्ठा बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं 3-4 दिन के लिए। तो इसे खाने का तरीका है, आप 1 चम्मच सुबह ले लीजिए, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम में। तो ये इस तरीके से आप खा सकते हैं। और खाने के साथ भी ले सकते हैं, खाने के बाद भी ले सकते हैं। और इसके खाने के कोई भी नुकसान नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। और बहुत सारी बीमारियों का इलाज है। अगर मैं गिनाने बैठूँगी तो मेरी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ इसका यूज़ ज़रूर करें। और अगर आपको फ़ायदा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मैंने पहले से पीस रखी है, तो देखिए इस तरीके की ये हो जाएगी। पीसने के बाद ये इस तरीके की हो जाएगी। और इसे आप फ्रिज में रख दीजिए। ज़्यादा बना रहे हैं तो, नहीं तो रोज़ के रोज़ बना सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करें, और इसे शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो। और मेरे चैनल को पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपको मिले।